नमस्ते दोस्तों, मैं विक्की पंसारी कनीना। दोस्तों, आप लोगों की काफ़ी डिमांड थी, बहुत दिनों से आपके मैसेज मेरे से पास आ रहे थे कि बकरी पालन व्यवसाय पे आप लोगों को कुछ जानकारियाँ दी जाएं कि बकरियों की बीमारियों का आप स्वयं अपने हाथों से कैसे इलाज करें। तो बकरी पालन जो व्यवसाय है उसमें किसान को काफ़ी प्रॉब्लम आती हैं, बकरियों में काफ़ी बीमारियां हो जाती हैं जिनका इलाज करने में बकरी पालक को काफ़ी परेशानी आती हैं। तो आज मेरे पास मेरे शहर से 250 किलोमीटर दूर मेरठ शहर से कुछ किसान आए हुए हैं जो बकरी पालन का कार्य करते हैं और पिछले काफ़ी दिनों से ये मेरे से जुड़े हुए हैं। इन्होंने अपनी बकरियों की कई बीमारियों पे देसी चिकित्सा का उपयोग करके देखा है। तो आज हम इनसे जानेंगे कि किन किन बीमारियों पे इन्होंने देसी जड़ी बूटियों का, पेड़ पौधों का उपयोग किया और इनको क्या फ़र्क महसूस हुआ अपनी बकरियों की हेल्थ के ऊपर। तो आइए अब मैं आपको मिलवाता हूँ मिस्टर संजीव चौहान से जो मेरठ से मेरे पास आए हैं। हम इनसे पता करेंगे मेरे से मुलाकात होने से पहले ये अपनी बकरियों का इलाज किस तरह से करते थे। आपसे विक्की जी से मुलाकात होने से पहले हम जो अपनी बकरियों का इलाज टोटल इंग्लिश दवाई उस पर करते थे। जब कई डॉक्टरों को हमने इस्तेमाल किया, एक बार हमारी बकरी का पैर टूट गया और हमने कई डॉक्टरों को इस्तेमाल किया और वो हमारी बकरी का पैर ठीक नहीं हो पाया। 1 डेढ़ 2 महीने लगे। फिर मेरी विक्की पंसारी से फ़ोन पे बात हुई, मैंने उनसे एक दवाई पूछी और उन्होंने मुझे अर्जुन की छाल बताया और मैंने उसे उबाल के उसको पिलाया 3-4 दिन तक और मेरी बकरी 5-7-10 दिन के अंदर अंदर दौड़ने लगी और बिल्कुल ठीक हो गई। आपकी बकरी को समस्या क्या थी, विस्तार से पूरी समस्या बताएं। मेरी बकरी एक चढ़ने जाती है तो जो बाड़ा होता है उसके ऊपर कूद गई वो, और कूदने से उसकी एक टांग टूट गई। राइट हैंड थी शायद टांग, वो टूट गई और उस टांग को प्लास्टर भी करा डॉक्टर ने। डॉक्टर से उसका कोई इलाज नहीं हुआ। डॉक्टर ने कह दिया ये बकरी लंगड़ी होगी और 3 टांग पे चलेगी वो। लेकिन उसके बाद में विक्की से मेरे यूट्यूब के द्वारा फ़ोन नंबर मिला, मेरी बात हुई उनसे और मैंने उसको अर्जुन की छाल बताई उन्होंने, उसको मैंने उबाल के पिलाया और उससे उसको आराम हुआ और मेरी बकरी बहुत अच्छे से दौड़ रही है और बहुत अच्छा चल रही है, स्वस्थ है। दोस्तों, अर्जुन की छाल के बारे में मैंने कुछ दिन पहले यूट्यूब पे एक वीडियो डाला था और जिस पेड़ के नीचे फ़िलहाल हम बैठे हैं ये अर्जुन का ही पेड़ है। अर्जुन के पेड़ के अंदर बहुत मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। तो आपका कोई भी पशु हो, गाय हो, भैंस हो, बकरी हो, अगर कहीं से भी हड्डी क्रैक हो जाए ना, हड्डी को जोड़ने के लिए अर्जुन की छाल बहुत ही उपयोगी औषधि है जिसका किसी भी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये आपको आपके आसपास मिल जाएगी। तो अब हम संजीव जी की वाइफ से बात करेंगे कि इनका क्या एक्सपीरियंस रहा है देसी जड़ी बूटियों के लेके। तो मैडम नमस्कार। नमस्कार आप सर। बताइए कि आपने कौन कौन सी जड़ी बूटियों का उपयोग किया और आपको क्या महसूस हुआ कि देसी जड़ी बूटियाँ कितना काम करती हैं। सर करीबन 8 महीने पहले हमने ये गोट फार्म मेरठ शहर के पास कनोडा गांव में हमारी अपनी साइड है, वहाँ खुला हुआ है। ठीक है। और हमारी 2 बकरियाँ, ये मैं अपनी आंखों देख के और बिल्कुल प्रैक्टिकल बोल रही हूँ, हम बहुत परेशान थे। हमारी 2 बकरियाँ काफ़ी बीमार थी। एक की जैसे ऑलरेडी ये जिक्र हो चुका है कि पैर की हड्डी टूट गई थी और एक जो बहुत ही ज़्यादा दस्त लगे हुए थे, वो बहुत परेशान थी। हमने डॉक्टर सैनमल को बुलाया, उनसे काफ़ी ट्रीटमेंट लिया, कोई भी रिलीफ नहीं मिला, काफ़ी परेशान हो गए। फिर आपके सुझाव से, आपके फ़ोन नंबर के ज़रिए हमने ये दवाई ली और हमारी बकरी को कुछ दिनों बाद ही उन दवाइयों का इस्तेमाल करने से, जो प्राकृतिक दवाइयाँ थी। दवाई कौन सी ली, कौन सी जड़ी बूटी थी, उसके बारे में बताइए। ये मरोड़ फली जो मेडिसिन है, ये हमने इसको कूट करके इसका मतलब पेस्ट तैयार किया और हमने अपनी बकरी को इसको खिलाया। 3-4 दिन के बाद ही, जिसकी कोई उम्मीद नहीं थी बचने की, वो ऐसा करिश्मा हुआ, वो बकरी हमारी बिल्कुल स्वस्थ हो गई। और हमारी जो लंगड़ी बकरी थी वो अपने बिल्कुल ठीक ठाक चलने लगी कुछ ही दिनों में। इन दवाइयों का इस्तेमाल करने के बाद, अर्जुन की छाल और मरोड़ फली दोनों चीज़ों का इस्तेमाल करने के बाद हमारी दोनों ही बकरियां बिल्कुल स्वस्थ हो गई। जो लंगड़ी थी वो चलने लगी, जिसको लूज मोशन थे वो अच्छे स्वस्थ हो गई। तो मैं इन दवाइयों से इतनी प्रोत्साहित हूँ। मैं और किसान भाइयों को यही कहना चाहूँगी कि ये बहुत ही बुरे वक्त में या बहुत ही कठिन समय में अंग्रेज़ी दवाइयों का इस्तेमाल कीजिए। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा प्राकृतिक चीज़ों का इस्तेमाल कीजिए। हमने 2 चीज़ों को लिया, दोनों ही चीज़ें हमारे लिए कारगर सिद्ध हुई हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगी
कि इन प्राकृतिक चीज़ों का इस्तेमाल कीजिए और अपनी बकरियों को स्वस्थ बनाइए। जैसे ही मेरी ये दोनों बकरियां ठीक हो गई और पशुओं के डॉक्टर ने लगभग जवाब ही दे दिया था, इसी से ही मैं प्रोत्साहित होकर इनके पास, हालांकि हम पुष्कर गए हुए थे और रास्ते में करीबन ये 250 किलोमीटर दूर चल के इनके पास आए हैं और अधिक सुझाव लेने के लिए और अधिक देसी दवाइयों का इस्तेमाल करने के लिए। तो दोस्तों आपने देखा अर्जुन का एक मामूली सा पेड़ जो हर शहर गांव में मिलता है, और मरोड़ फली आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाएंगी, और मात्र 5 रुपए की मरोड़ फली से आप अपनी पूरी गोट फार्म का इलाज कर सकते हैं। दस्त कैसे भी हों, गर्मी के हों, सर्दी के हों, पेट में कीड़े हों, बाई हो, बदहजमी हो, मरोड़ फली बहुत ही अच्छी औषधि है। उसके अलावा अब हम इनसे पूछेंगे कि और कौन कौन सी बीमारियां इनकी बकरियों में आती हैं, ताकि मैं उसका ट्रीटमेंट आप लोगों को बता सकूं और आप उनका इस्तेमाल करके देखिए। सबसे अच्छी बात तो ये है कि किसी भी प्रकार का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, कोई नुकसान नहीं होगा तो सिर्फ फ़ायदा होगा। तो आप बताइए और कौन कौन सी बीमारियां आप की बकरियों में जैसे आती हैं? ही मौसम चेंज होता है, जैसे बरसात का है, गर्मी का है, सर्दी का है, मौसम चेंज होते ही इनको कुछ जो है बीमारियां लग जाती हैं। जैसे खांसी जुकाम है, किसी को बुखार है, ठीक है, और किसी का ये मुंह आ गया है, इस तरह की जो इनको बीमारियां मोस्टली लग जाती हैं। ठीक है। आज हम आपके पास इसीलिए आए हैं, जैसे हमारी 2 बकरियां ठीक हो गई, दस्त वाली और पैर की हड्डी जिसकी निकली हुई थी, और अब उन दवाइयों के बारे में, जैसे किसी को बुखार हो जाता है, किसी को जुकाम हो जाता है, तो किसी का मुंह आ जाता है, उनके लिए कौन कौन सी ये प्राकृतिक दवाइयाँ, जैसे देसी तरीके की जो होती हैं, वहाँ यहाँ कौन सी दवाई किसी तरीके से इस्तेमाल की जाएगी, इसी की सलाह के लिए हम आपके पास आए। देखिए आपने बताया कि मौसम चेंज होने की वजह से खांसी जुकाम बुखार जैसी बीमारियां आपकी बकरियों को हो जाती हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपके घर में हर वक्त मिलने वाली तुलसी, लहसुन, अदरक, इनका उपयोग आप अपनी बकरियों पे कीजिए। इनका उपयोग करने से आपकी बकरियों की खांसी जुकाम बुखार जैसी बीमारियां नहीं रहेंगी। उपयोग कैसे करना है, मान लो आपकी बकरी को सिर्फ बुखार है तो आपको अदरक और तुलसी को कूट के पानी में उबाल के पिला देना है, ठीक हो जाएगी। साथ में जुखाम है तो अदरक को और लहसुन को कूट के अपनी बकरी को पिला देना है, ठीक हो जाएगी। खांसी है तो अदरक को, लहसुन को और तुलसी को तीनों को मिला के पिला दो, ठीक हो जाएगी। उसके अलावा दस्तों के लिए मरोड़ फली बहुत अच्छी है। आपने कहा मुँह आ जाता है, मुँह आ जाने के लिए आपको क्या करना है, एक पेड़ होता है गूंदनी का पेड़ पूरे भारतवर्ष में मिलता है। गूंदनी के पत्ते जैसे ही हम चबाएंगे, चबाते ही हमारा जो मुंह आया हुआ है वो ठीक हो जाएगा। लेकिन उसकी पहचान करना मुश्किल है, आम किसान उसकी पहचान नहीं कर पाएगा। तो आपको क्या करना है, हल्दी और सुहागे को मिला के आप अपने पशु के मुंह में लगा दीजिए, आपके पशु का जो मुंह आया हुआ है वो ठीक हो जाएगा। उसके बाद आपकी बकरियों में एक बीमारी आती है एफएमडी के लिए आपको क्या करना है, हल्दी बहुत ही अच्छी औषधि है। आपने एफएमडी पे यूज की है ना हल्दी, तो किसान भाइयों को बताइए एफएमडी पे आपने कैसे उपयोग किया। सरसों का तेल और हल्दी मिला के और उसमें थोड़ा सा नमक डाल के हमने उसके मुंह में लगाया और वो 2-3 दिन में हमारे ठीक हो गई, एफएमडी मुंह ठीक हो गई। हल्दी आप हर वीडियो में मेरे मुंह से सुनते हैं हल्दी के बारे में। हल्दी एक बहुत ही अच्छी औषधि है। किसी भी तरह की कोई भी समस्या हो, आप सबसे पहले हल्दी तो खिला ही दीजिए। उसमें आपको किसी वैद्य की, डॉक्टर की सलाह की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हल्दी कभी भी नुकसान नहीं करेगी, फ़ायदा करेगी। अगर आपको एफएमडी की समस्या हो जाए आपकी बकरियों को, तो आपको क्या करना है, सरसों के तेल में हल्दी और नमक मिला के उनके मुंह में लगा दीजिए, आराम हो जाएगा। खुर का क्या करना है, किक्कर जिसको हम देसी बबूल बोलते हैं, बबूल की छाल को लीजिए, पानी में उबालिए, उस पानी से उसके पैरों को धो दीजिए और हल्दी का पेस्ट बना के लगा दीजिए, एफएमडी रोग खत्म हो जाएगा। इसके अलावा बताइए और क्या बीमारी आती हैं आपकी बकरी में। बंद की बीमारी आती है, बंद की बीमारी के बारे में भी, जैसे कि आपकी बकरियों को बंद पड़ जाए, तो बकरियों को बंद पड़ने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है कि बंद की समस्या 2 प्रकार की होती है। एक तो सूखा भूस खा के बंद पड़ गया हो, या फिर एक गिल्ला भूस खा के बंद पड़ गया हो। सूखा भूस का मतलब ये है कि ड्राई भोजन खा के अगर बंद पड़ा है तो पहले अरंडी का तेल गर्म दूध में मिला के पिलाइए, उसके बाद आपको औषधियाँ देनी है। अरंडी का तेल गर्म दूध में मिला के पिलाने से क्या होगी, बकरियों की जो आंतें हैं ना, आंतों में चिकनाई हो जाएगी,
उसके बाद आपको क्या करना है, आपके आसपास मिलते हैं इंद्रायण के फल या पंसारी से ले लीजिए, इंद्रायण के फल और सनाए पत्ती या अमलतास। मैं आपको अभी अमलतास का पेड़ भी दिखा दूंगा, मेरे यहीं लगा हुआ है और उस पर बहुत मात्रा में फल आए हुए हैं। तो अमलतास को कूट के पानी में उबाल के आप पिला दीजिए, आपकी बकरी का बन टूट जाएगा। और बताइए इसके अलावा क्या समस्या आती है आपकी बकरियों को? अफारा रोग में तो नौसादर और वो अफारा रोग में आपको नौसादर और रिंग पता ही है, वो खिलाइए। आप लोगों को भी अगर आपकी बकरियों में कोई प्रॉब्लम आए तो मैं तो आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा घरेलू चिकित्सा का उपयोग कीजिए। जो हमारी प्राचीन भारतीय चिकित्सा है, प्राचीन भारतीय चिकित्सा का उपयोग करने के बाद आपको ये लगेगा कि आपकी बकरियों में कभी कोई बीमारियाँ ही नहीं है। और मैं आपको एक और बात बताऊँ, हमेशा आपकी बकरियां स्वस्थ रहेंगी, कभी भी कोई बीमारियां नहीं आएंगी। 8-10 प्रकार की जड़ी बूटियां आती हैं, उनका उपयोग आप अपनी बकरियों पे कंटिन्यू कीजिए। उनसे क्या होगा, आपकी बकरियों की ग्रोथ भी बनेगी, हेल्थ भी बनेगी, आपकी बकरियां अच्छे से खाना भी खाएंगी, ना उनको एफएमडी की शिकायत आएगी, छोटी मोटी कोई समस्या ही नहीं आएगी। आप एक पीपीआर की वैक्सीन करवा दीजिए, बाकी 8-10 जड़ी बूटियाँ इस्तेमाल कीजिए, फिर बकरी पालन व्यवसाय में आपको मुनाफा ही मुनाफा है, किसी भी तरह की कोई भी परेशानी नहीं आएगी। अब हम इनसे पूछेंगे कि 250 किलोमीटर आना और 250 किलोमीटर जाना, 500 किलोमीटर आने के बाद इनको क्या अनुभव हुआ। तो मैडम आप बताइए, मेरे पास आके आपको क्या मिला? हाँ जी, वैसे तो रास्ता बड़ा मुश्किल था ये यहाँ तक आना, क्योंकि दूरी काफ़ी है, मगर यहाँ की सारी टेंशन दूर हो गई। पहली बात तो ये कि इस बात से हम जो बड़ा प्रोत्साहन मिला कि हमारी 2 बकरियाँ ठीक हो गई थी, और उसी से ही एनकरेज होकर मैं यहाँ पे आए हम। और अब बुखार के लिए, पैरों के दवाइयों के लिए और खांसी जुकाम के लिए मैंने बहुत से टिप्स आपसे लिए हैं, और उम्मीद करती हूँ कि वे सारे कारगर सिद्ध होंगे। और एक और सभी लोगों से, किसान भाइयों से मेरी ये प्रार्थना है, जैसे मैंने भी अपनी साइड पर बहुत ज़्यादा पेड़ लगाए हुए हैं, क्योंकि पेड़ों के अनेकों फ़ायदे हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि ये ऑक्सीजन देते हैं और पक्षियों को शेल्टर देते हैं, अनेकों तरह के फ़ायदे क्या गिनवाऊँ। बिल्कुल। इसीलिए हर व्यक्ति से मेरी एक प्रार्थना है कि हर व्यक्ति को कम से कम वर्ष में 1 पेड़ जरूर लगवाए। तो ये एक छोटी सी एक हर व्यक्ति जरूर कोशिश करें। विक्की पंसारी जी के यहाँ से हम कई तरह की जड़ी बूटियों का ज्ञान लेके जा रहे हैं। बकरियों की बहुत सी बीमारियों को दूर करने के लिए इन्होंने एक मल्टीपर्पज पाउडर तैयार किया हुआ है। तो किसान भाइयों, आपकी बकरियों में कोई भी समस्या हो, पहले तो आप देसी घरेलू इलाज कीजिए। मुझे लगता है कि 99% बीमारियों का इलाज तो आप स्वयं ही कर लेंगे, और फिर भी अगर 1% आप इलाज ना कर पाए तो सरकार ने हमें डॉक्टर दिए हैं, उन डॉक्टरों का आप लाभ उठाइए। लेकिन मैं आपको फिर बोलना चाहूँगा, पेड़ पौधों का उपयोग कीजिए, आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। इसके अलावा आपकी बकरियों में कभी कोई ज़्यादा समस्या है तो मेरे फ़ोन नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, आप मेरे को व्हाट्सएप कर दीजिए। समय लगते ही मैं आपको आपकी बकरी की जो भी बीमारी है उसका उचित से उचित इलाज बताने की कोशिश करूँगा। तो धन्यवाद।